तो हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। जैसे कि आप लोगों को पता है आज बरगदाई है हमारे यहाँ, तो हमारी आंटी जी घर धो रही हैं, फिर इसके बाद खाना बनाएंगे और तैयारी करेंगे। तो आप लोग ब्लॉग में बने रहिए, हम आपको दिखाएंगे। यहाँ पर देखो एप्पल है और ये सारा कुछ ये भी लगता है, फल है लगता है। और ये सभी लोग जो पूछते हैं वो तो सभी लोग जानते हैं। और ये है इसका उड़ाने वाला। तो दोस्तों मैं रेडी हो गई हूँ, बस साथ में और कोई जाते हैं, मैं उनका वेट कर रही हूँ, वो आ जाए तो फिर हम चलते हैं। और हम रेडी हो गए हैं, हम कैसे लग रहे हैं आप लोग कमेंट में बताना। मेरे जो प्यारे प्यारे दोस्तों हैं तो ज़रूर बताना मैं कैसी लग रही हूँ। अच्छा, और हाँ, ये जो साड़ी दिखा रही थी ना कि मेरे लिए कोई गिफ्ट लाया है, तो यही है साड़ी। पूछने के लिए कोई ज़्यादा महंगी साड़ी नहीं, हल्की मैंने मंगाया था। तो ये साड़ी मेरी मतलब कैसी लग रही है, अच्छी लग रही है नहीं लग रही है, आप लोग कमेंट में बताना। तो ब्लॉग में बने रहिएगा। मैं जहाँ पर पूजने जा रही हूँ, जहाँ पर सभी लोग पूजने जाते हैं, वहाँ पर मैं आपको दिखाऊँगी कैसे हम लोग पूजते हैं। ठीक है, ब्लॉग पूरा ही देखना। और दोस्तों एक भी मिस नहीं करना, नहीं तो आप लोगों को समझ में नहीं आएगा। फिर आप लोग बोलोगी भाभी ने पूरा ब्लॉग ही नहीं बनाती हो, तो मैं क्या देखूँ, है ना। तो एक ही ब्लॉग, एक थोड़ा सा वीडियो को डिप नहीं करना, नहीं तो आपको समझ में नहीं आएगा। तो अभी आएंगे तो हम वहाँ पर चलते हैं। चलो जब वहाँ पहुँच तो जाएंगे फाइनली दोस्तों हम यहाँ पर पहुँच गए हैं जहाँ हम लोग पूजा करते हैं। और ये है हमारा बरगद महाराज, तो यहीं पर हम पूजा कर रहे हैं। और देखो यहाँ पर ज़्यादा भीड़ नहीं है दोस्तों, लेकिन हम यहाँ आ गए हैं। अब देख सकते हैं हमने सारा पूजा कर दिया है। और 2-3 लोग पहले आए थे, ज़्यादा नहीं भीड़ थी, हम लोग थे। और फिर हमारे पीछे से भी 2-3 लोग आ गए। तो हम यहाँ पर ऐसे पूजा की जाती है। यहाँ देखो धागा बांधते हैं और धागा बांध के फिर बरगद महाराज के फेरे लेते हैं। ऐसा हमारे यहाँ पूजा पाठ होता है दोस्तों। आपके यहाँ कैसा होता है आप लोग भी बताइए हमको। हम तो हमारे यहाँ कैसा होता है तो हम ये वीडियो के माध्यम से आपको दिखा रहे हैं। तो ब्लॉग ज़्यादा देखिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा और कि सभी लोग देखें। और ये आज है बरगदाई, तो बरगद भगवान की बोलो जय। और देखो हम लोग फेरे ले रहे हैं। धागा है ना, आड़ी इसे कहते हैं, वही है। आड़ी लेके यहाँ चने डाले जाते हैं। देखो सभी लोग हम लोग फेरे ले रहे हैं। और यहाँ सारा कुछ जो लाए हैं प्रसाद वो रखा है देखो हमारा। और ये छोटा सा बाबू है हमारे साथ हमारा, तो वो भी मना कर रहे हैं और वो पीछे पीछे जाता है। वो देखो कैसे दौड़ लगा के जा रहा है। बोल रहे हैं बाबू थक जाओगे, छोटा बच्चा है ना तो नहीं मानता। और यहाँ पर देख सकते हैं आप कि कैसा होता है। हमारे यहाँ तो इसी तरह होता है दोस्तों, आपके यहाँ किस तरह होता है तो आप बताना ज़रूर हमको, ठीक है। 12 चने लिए जाते हैं, बरगदाई है ना तो 12 चने लिए जाते हैं। 12 चने डाल के फेरे लिए जाते हैं और पैर भी छुए जाते हैं बरगद महाराज के। देखो और जब 12वां आएगा तो हम लोग बैठ जाएंगे और फिर से पूजा करना शुरू कर देंगे यहाँ पर। तो हमने सोचा एक छोटा सा ब्लॉग दोस्तों के लिए ही बना लेते हैं और दिखा देंगे, क्योंकि सुबह से आज हम लोग व्रत हैं। और अब तो जानते हैं पूजा पाठ में काफ़ी टाइम लग जाता है दोस्तों, सब कुछ बनाने धरने रखने में काफ़ी देर लग जाता है। तो यहाँ पर हमारा हो गया ख़त्म। तो हम जो इसमें जो आड़ी बची है हम इसी में सब सारा कुछ बांध देंगे। तो यहाँ पर हमारा ख़त्म हो गया है। अब हम लोग देखो, अब हम लोग दोस्तों वो होता है ना धागा का, जिस आड़ी अभी बांधा है इस धागे का हम एक माला टाइप बनाएंगे और उसी को हम लोग बदलेंगे। एक दूसरे से बदला जाता है पूजा करके।
आप बने रहिएगा, देखिएगा हम लोग कैसे करते हैं, ठीक है? नहीं तो आपको नहीं पता चलेगा ऐसे में। देखो, और ये 12 चने हैं। 12 चना हम लोग ऐसे खाएंगे पानी के साथ, मतलब कुछ चलना नहीं है। 12 चने और आड़ी बोलते हैं उसको। हम उसको लेके एकदम में पानी में, और देखो दोस्तों मैं डर रही हूँ मुझसे, क्योंकि नहीं जाता है, क्योंकि मैं इतने सारे बड़े बड़े चना था दोस्तों, तो मुझसे नहीं जा रहा था, मैं डर रही थी। देखो फिर मैंने काफ़ी प्रैक्टिस किया, फिर पिया, और मेरी मम्मी तो पी गई। देखो, और ये जो धागा हम निकाल रहे हैं, यही धागा हम लोग बदलेंगे एक दूसरे के, और फिर हम इनको इस पर पहन लेंगे। तो ऐसा ही होता है पूजा पाठ। पहुँच में अपने जो फल ले गए थे उसको भी डाल लिया है। अब हम बदलना चालू कर दिया। ये देखो यहाँ पर पहले तो दोस्तों बहुत बड़ा बना के ले गई थी, और मेरे देवरानी का था तो वो छोटा था, वो अपने हिसाब से ले गए, मुझे बड़ा पसंद रहता तो मैंने बहुत बड़ा माला बना लिया था। देख सकते हैं ऐसे हम 12 बार बदलेंगे, क्योंकि दोस्तों बरगदाही है तो 12 ही बार सब कुछ किया जाता है। तो और देखो सभी लोग जो आए थे पूछने, वो जल्दी जल्दी से घूम रही हैं, देख सकते हैं आप कैसे। तो हम लोग तो पहले ही घूम चुके हैं। अब हमारा माला है, माला जब बदलेंगे तो 12वें वाला हमारा माला हमारे पास आ जाएगा, तो हम लोग उसको पहन रहे हैं। देखो फाइनली हमने पहन लिया उसको, आप देख सकते हैं यहाँ पर। दोस्तों बहुत मेहनत लगती है वीडियो बनाने में, तो आप पूरा ब्लॉग देखना ज़रूर, एक भी मिस नहीं करना, ठीक है दोस्तों? क्योंकि थोड़ी थोड़ी वीडियो बनाने में ही बहुत ज़्यादा मेहनत लगती है। जो वीडियो बनाता है वो ही समझ सकता है कितना मेहनत लगती है। और हम यहाँ पर अपना श्रृंगार लेंगे, और मेरा बाबू बोल रहा था मम्मी मेरे भी लगा दे, तो उनकी अम्मा ने लगा दिया है। और हम अब भेंट करेंगे बरगद महाराज से। देखो हम लोग भेंट रहे हैं, गले मिलते हैं ना सभी लोग, तो हम भी मिल लिया, और इनके पैर छू लेंगे। देखो सभी लोग, मम्मी मेरी बैठ रही हैं, और हम भी, और अभी हम बच्चे हैं, हमें अच्छे से भगवान को दबा दें। ये देखो ऐसे, और अब हो गया है। अब जो रखा हुआ था ना, तो सारा कुछ उठा लेंगे, थोड़ा थोड़ा रखेंगे यहाँ पर। देखो सारा पूजा हो गया है, थोड़ा थोड़ा। अब आते जा रही हैं हम लोग, पहले ही चले गए थे, क्योंकि बहुत ज़्यादा भीड़ हो जाती है ना दोस्तों, तो जगह नहीं होती है। यहाँ पूरा गांव तो पूछता है, तो इसीलिए हो रहती है। तो देखो हम लोगों को देख रहे हैं पूछने के लिए कि तुम्हारा हो गया कि नहीं, तो हमने बोला एक मिनट पूछो, हमारा हो गया, आप पूछ लीजिएगा। तो फाइनली यहाँ पर हमने अपनी थाली उठा लिया है, अब लेके चल अब वहाँ हेलो फ्रेंड, देखो हमारी आंटी जी आ गई पूछ कर। अब घर में पूजा करेंगी, आप लोग देख सकते हैं। इतनी धूप थी, वहाँ जहाँ गए थे हम लोग। वहाँ से पूछ के आ गई हूँ, जैसे आप लोग देख रहे होंगे। तो पानी खत्म हो गया है, तो अभी मैं नल से पानी ले रही, फिर आपको आप देखते रहिए, पूरा ब्लॉग देखिए, तभी समझ में आएगा आपको। देखिए अब घर में पूजा करेंगी।
दोस्तों यहाँ पर मतलब तो आप लोग देख सकते हैं वो हमारे चाचा जी वहाँ से आके दोस्तों पूछ के अपना हाथ पूजा जाता है जहाँ पर हम रहते हैं। आधी फैमिली तो जानती होगी, जैसे कोई कोई नहीं जानता है इसलिए बता रही हूँ। तो हमारा पूछ गया है और छोटू अभी लेगा प्रसाद है ना छोटू? ये भी छोटू अभी आपको छोटू को दिखाते हैं। ये देखिए, ये है छोटू, मेरा भाई है। दोनों हाथ में ले जा। ये देखो गाइस, छोटू प्रसाद ले लिया। अभी हम अंदर जाते। तो अगर ब्लॉग अच्छा लगे तो लाइक कमेंट शेयर कर देना। बाकी तो दोस्तों ब्लॉग जरूर पूरा देखना, ठीक है? तभी आपको समझ में आएगा, वरना आप समझ नहीं पाओगे ब्लॉग में कहाँ से गया है। और हाँ दोस्तों, जो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लो, देखने के पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लो। तो ओके, बाय बाय, न्यू ब्लॉग में फिर मिलेंगे।